धन्यवाद करता हूँ। और मैं मेरा ऐसी प्रार्थना है कि आज का जो सभा है वो हम सभी के लिए लाभदायक होगी, मुझे भी मिला करके। We have been speaking about the unspoken battle on pornography or on online sexual or sensual sins that people watch. और हम लोग अभी तक जो अनकहे युद्ध या रणभूमि में हम लोग जो चल रहे हैं उसके बारे में अभी तक हम लोग सीखते आए हैं, जो ऑनलाइन पर लोग जो कामोचित्र के द्वारा जो पाप करते हैं उनके बारे में अभी तक हम लोग सीखते आए हैं। You know, yesterday, I don't know what happened, something happened to my elbow, and from yesterday till now, I have one pain in my, this part of my elbow, and it's like one pain that is still there. And I was just thinking yesterday, today morning, this pornographic addiction is like that pain, you know, that pain that is there constantly, and we know it's a problem, but sometimes you don't know what to do. And here today, I'm trying to help you figure out what to do and to come out of this. और अभी सर ने ये बताया कि कल सर थोड़ा सा गिर जाने के कारण उनके जो उनका जो कोहनी में था, कंधे में जो दर्द हुआ था, जिसके कारण वो काफी समस्या को उनको सामना करना पड़ा। लेकिन जो कामोचित्र को जो देखने की जो आदत है वो भी एक इसी दर्द के समान है जो हमारे अंदर हमेशा बनी रहती है और हम उसके कारण कुछ नहीं कर पाते हैं और उसको हमेशा हमारा मन उसी पर लगा रहता है। तो आज की इस क्लास में हम लोग ऐसा प्रयास कर रहे हैं कि हम इससे बाहर कैसे निकलें। So we had looked at many things, and I will just recap quickly. But before that, I have put a link for questions. And if you have any questions regarding this particular subject, please put it, because today we might do an extended session to answer the questions, and depending on the time that is permitted. और जैसे कि मैं आज हम लोग इन्हीं बातों के विषय में हम लोग आज अध्ययन करने के लिए जा रहे हैं, सीखने के लिए जा रहे हैं, उससे पहले मैंने आप लोगों को एक लिंक भेजा है। उस लिंक को आप लोग क्लिक करके जो हमारा जो प्रश्नोत्तर का जो समय है मैं उसको बढ़ाना चाहता हूं, ताकि हम लोग बीच में जो भी प्रश्न और उत्तर होने हैं उसके लिए हम लोग उस पर विचार करके उनका उत्तर को दे सकें। I can tell you that when you answer in this particular site, no one knows who's asked the question. So you don't have to be scared about anything. You can just ask the question. It can be old or young, or it could be anyone. So go ahead and ask your questions. और मैं ऐसा आप लोगों को बोलना चाहता हूँ कि आप लोगों में से कोई भी व्यक्ति नर्वस ना हो कोई सा भी प्रश्न पूछने के लिए, चाहे वो युवा हो या जवान हो, कोई भी व्यक्ति किसी प्रकार का प्रश्न पूछ सकते हैं और उसको मैं आपको उसका उत्तर देने का प्रयास करूंगा। So just two things. I know that there are two kinds of people watching listening to this message. One will be people who are struggling with these problems, and others who are older people or younger people who are able to help. So either ways, you can this is useful for you, because if you're going to help someone, you know how you can help. Or if you are going through yourself, this is also a check on your own life and a place where you can change your life and make it closer to God. और जैसे कि मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि यहाँ पर दो प्रकार के भाई लोग यहाँ पर आज के इस क्लास को इसमें बैठे हुए इसको सुन रहे हैं, और ये लोग इस क्लास को कुछ लोग ऐसे हैं जो इस समस्या से जूझ रहे हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जो इस समस्या से दूर हैं, कुछ लोग प्रभु को जानने वाले हैं, कुछ लोग नहीं जानने वाले। लेकिन आज के इस क्लास में मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि हम इस सारी समस्याओं से कैसे इनसे बाहर निकल सकते हैं, इसके बारे में हम लोग आज अध्ययन करने के लिए जा रहे हैं। I like to thank Gwalior Assembly also for allowing me to take this particular session. Thank you, Brother Ranjit Bhag, and also Sam Kumar Uncle for allowing me to speak in this subject. I think this is a very, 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 very important subject that many, or in fact, I should say almost 90-95% of our teenagers today in our churches are experiencing, but no one is there to deal with it. और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ बीडीटीआई ग्वालियर असेंबली के लिए, और हमारे बीच में जो रंजित बाग सर हैं उनके लिए भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, और हमारे बीच में श्याम कुमार अंकल हैं कि उन लोगों ने मुझे निमंत्रण दिया कि मैं इस सब्जेक्ट को लेकर आप लोगों के बीच में आऊं, क्योंकि ये सच में बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण बात है कि आज के जो युवा लोग हैं हमारे चर्चों में इस प्रकार की समस्याओं से वो लोग जूझ रहे हैं। लगभग लगभग 99% जो युवा लोग हैं और युवतियां इनसे इस समस्याओं से वो लोग जूझ रहे हैं।
So let us sit with a prayerful mind that God will speak to us and God will change us and give us a conviction to change so that we can be closer to God and have a good relationship with God. और हम लोग इस अध्याय से यही सीखना चाहते हैं कि हम लोग कैसे इन सभी समस्याओं से हम लोग दूर होकर के हम परमेश्वर के नजदीक एक गहरा संबंध हम कैसे बनाएं उसके बारे में हम लोग सीखने के लिए जा रहे हैं. So I just go do a quick recap as to what we had finished till now. और आइए हम लोग बहुत ही जल्दी से हम लोग देखेंगे कि अभी तक हम लोगों ने किन किन बातों को अभी तक सीखा और हमने खत्म किया. So we were talking about the unspoken battle and we started off by saying that everyone in India in fact is on internet. और हमने जो हम इस बात पर अध्ययन करें अनकही लड़ाई के ऊपर हम लोग अभी तक चर्चा करते चले आ रहे थे और हमने देखा था कि इंडिया में बहुत सारे लोग हैं जो ऑनलाइन अभी तक रहते हैं इस प्रकार की समस्याओं का सामना कर रहे हैं. एंड रीसेंट स्टडी शोस दैट मोर रूरल पीपल नाउ रूरल इंडिया देयर आर मोर पीपल इन यूजिंग द इंटरनेट देन द अर्बन पीपल. और जो विलेज एरिया में जो लोग रहते हैं वो लोग सबसे ज्यादा इस प्रकार की समस्याओं से वो लोग जूझ रहे हैं और वो लोग इसका उपयोग भी कर रहे हैं. सो इन ऑनलाइन टर्म्स एवरीवन इज इक्वल, यू नो, एवरीवन इज ऑन द सेम लेवल. और जो ऑनलाइन में है वो सभी लोग एक ही समान और एक ही स्तर पर रहते हैं. And when you look at the age group, actually the 50% of the age group is from the age group 16 to 29. और सबसे पहले यदि हम लोगों ने जो उम्र का तकाशा को देखा था तो सबसे पहले उसमें हमने देखा था कि जो 16 से लेकर 19 तक के जो ज्यादा लोग प्रयोग करते हैं. So my question I had asked you is what are they doing online? और मेरा सबसे बड़ा प्रश्न मैं ये पूछना चाहता हूँ कि क्या वो लोग क्या करते हैं ऑनलाइन में. So they do different things, but one of the things that a lot of the teenagers of this age group is doing, or in fact the older generation also is doing, is to watch pornographic images or images of nude pictures or movies or something like that. और जहां तक मैंने आप लोगों को उस दिन बताया था कि इसमें जो सबसे ज्यादा युवा लोग हैं ऑनलाइन में सबसे ज्यादा जो कार्य करने वाले जो प्रक्रिया है वो केवल कामो चित्र को देखते हैं और जो कामो चित्र वाली जो फोटो होती हैं उनको भी देखा करते हैं वो लोग, उनको चित्रों को देखते हैं और ऐसा करते हैं. One newspaper says that during the pandemic there's a 95% increase in the viewing of pornographic images. और हम एक व्यक्ति ने इस प्रकार से कहा कि 95% जो अभी इस महामारी के समय में लोग इस कामोचित्र के जो वीडियो हैं उनको देखते हैं. And doesn't look like it's reducing, but it's all in the days to come. It is only increasing. And the median age of one person starting to watch is becoming younger and younger. और ये ऐसा नहीं हो रहा कि ये कमते ही जा रहा है, लेकिन नहीं, वरन इस महामारी के समय में भी ये बहुत ही तीव्र गति से बढ़ते चला जा रहा है. जो एक युवा व्यक्ति इसको देखना चालू करते हैं तो वैसे ही वो उसी में वो आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, जवान होते चले जा रहे हैं उसी तरीके से. You know, I had asked a question why there are so many rapes in India, and I told you that it's not one fine day that everyone is just got up in the morning and saying I'm going to rape someone. No, they're watching something like this and it's growing, and one day they want to do it in reality and they do it. और यदि मैं आप लोगों से यह प्रश्न पूछूं कि आज के जो इस हमारे भारत देश में सारे केसेस क्यों बढ़ रहे हैं, तो यदि मैं इस बात को, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जो युवा लोग हैं आज इस प्रकार के कामचित्र के वीडियोस को देख के वो उसी में बढ़ते चले जा रहे हैं और बढ़ने के बाद में वो अंत में इस रेप के जैसे क्राइम को करते हैं. So I talked about four ways how this is affecting us. It's affecting our brain, it's affecting our heart, it's affecting our world, and also our spiritual life. और मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि किस प्रकार से इसका प्रभाव हमारे जीवन पर होता है. सबसे पहला इसका प्रभाव हमारे दिमाग पर होता है, और दूसरा प्रभाव इसका हमारे हृदय पर होता है, तीसरा प्रभाव हमारे शरीर पर, और चौथा जो प्रभाव है वो हमारे आत्मिक जीवन पर इसका बहुत दुष्प्रभाव पड़ता है. And as Christians, for us, that is the most important, because our spiritual life is getting what you say, shrinked and we don't have any relationship with God, and that's the most important reason as to why we need to get out of this issue.
और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि हम जैसे जो मसीही लोग हैं, मसीही लोगों को ये जानना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि इस समस्या के कारण हमारा जो आत्मिक जीवन है वो सिकुड़ते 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 बहुत छोटा हो रहा है, अंत में प्रभु से हमारा जो संबंध होता है वो भी दूर हो जाते हैं हम उससे, इसलिए हमको बहुत जरूरी है इस बात को जानना सीखना। So we had stopped here and I had showed you something and I said in the next class, that is today, we will see how do I overcome this issue. और मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था इस सारी बातों के लिए, लेकिन आज का जो मेन बात है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे और कैसे हम इन सारी समस्याओं को जीत सकते हैं। You know, when I talk about this subject, it is very personal to me because I myself struggled with this. And today, I want to help so many others who are still struggling but very quiet about this. और ये जो सब्जेक्ट, ये विषय मेरे लिए बहुत रुचियात्मक है, क्योंकि ये इस समस्या से मैं भी इसका पहले सामना कर रहा था और आज ही मैं इसको बताना चाहता हूँ कि ये बहुत ही जरूरी है कि हम इसको जानें, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी भी मेरे जैसे सर के समान हैं, उसके समान आज भी लोग इस प्रकार की समस्याओं का सामना कर रहे हैं और वो लोग चुपचाप हैं। So I want to ask you one question. Now, if someone is saying that I am struggling with pornographic issues, and they're saying, how do I overcome it? What is your answer? What would you give them? आज मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ। यदि आप में से कोई भी व्यक्ति से, कोई युवा यदि आपसे एक प्रश्न पूछता है कि मैं इस कामोचित्र को जो देखने की लत से मैं परेशान हूँ और मैं इससे कैसे बाहर निकलूँ, कैसे जीतूँ, तो आप उसको क्या आंसर दोगे? You can chat with me or you can tell me out loud whatever you want, but I want to hear from you. What ways you will help people? यदि आप में से कोई भी व्यक्ति जवाब देना चाहते हैं तो मुझे या तो वो चैट बॉक्स में लिख दें या फिर डायरेक्टली अपने माइक को खोल करके मुझे आप बता सकते हैं। मैं चाहता हूं कि आप लोग जवाब दें, यदि ऐसी समस्या का सामना करेंगे तो उसको आप क्या जवाब देंगे, किस आधार पर उसको जवाब देंगे? Anyone? Or you can chat with me, okay? Someone has messaged me counseling them, okay? Counseling as in talking to them again and again and again and again, week after week, and helping them come out of it, okay? All right. और किसी भाई ने एक जवाब दिया है, counseling करना, counseling मतलब सलाह देना उसको, जब हम लगातार रहते सलाह देते रहेंगे तो एक दिन उसको इस समस्या से बाहर निकलने में उसको मदद मिलेगी। Okay, someone has said do a 21 day rule. That means 21 days I will not look at this, and they say that to get a habit, to make something a habit, you have to practice it for 21 days. That's what this brother is saying. और जो किसी भाई ने इस प्रकार से भी जवाब दिया है कि 30 दिनों 21 दिनों तक इससे अलग रहना और इसे एक निर्णय लेना कि मैं 21 दिनों तक इसको नहीं देखूंगा, जिससे एक मुझे आदत बन जाएगी और इससे दूर रह जाऊंगा। Okay, and any other answers you have, please send it to me. One brother is saying, pray individually with that person. Yes, okay, praying individually with that person, maybe on a phone call or maybe talking to that person, you know, and things like that. So praying individually with that person, okay. और किसी भाई ने इस प्रकार से जवाब दिया कि उस व्यक्ति के लिए व्यक्तिगत तौर से प्रार्थना करना लगातार रीति से, यदि उसके साथ में होकर के नहीं तो फोन कॉल पर आप लोग उससे प्रार्थना करें, ये भी एक तरीका है। बहुत धन्यवाद। Okay, any other, I don't see anyone giving me any answers. If you want to tell me out loud also, you can tell me out loud. That's not a problem. और यदि आप में से और कोई भी जवाब देना चाहते हैं तो प्लीज आप लोग जवाब दीजिए, क्योंकि यदि आप लोग ऐसी चैट बॉक्स में नहीं लिख पा रहे हैं तो आप माइक को अनम्यूट करके भी जवाब दे सकते हैं। Okay, I don't hear anything, so I'm guessing that you were waiting for me to share it. और अभी तो किसी ने उत्तर नहीं दिया, इसलिए मैं ऐसा अंदाजा लगा सकता हूँ कि आप लोग इंतजार कर रहे हैं कि मैं उसको शेयर करूँ। Okay, so this is just a help that you will have, but remember this is going to be a long process. But so I've created something called as the battle for life. और मैंने इस बात को इस बात से इसको इस प्रकार से इस तरीके से रखा है कि ये इसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं। मैंने इसको इस प्रकार से बैटल फॉर लाइफ, युद्ध जीवन के लिए युद्ध। ओके, एंड देयर आर 10 थिंग्स दैट वी वुड गो थ्रू दिस विल हेल्प अ पर्सन टू कम आउट ऑफ दिस। और हम लोग ऐसी 10 बातों को देखेंगे जो एक व्यक्ति को इस प्रकार की समस्याओं से बाहर निकलने में मदद करेगा। Okay, so without much ado, so the 10 things are numbers. Number one is Bible. Number two is accountability. Number three is thoughts. Number four is triggers. Number five is long.
It will take a long time. Number six is eradicate. Number seven is look. Make sure what you look, the right thing. Number eight is interchange with new habits. Number nine is forgiveness. And number 10 is educate. और जो दस बातें हैं उनमें से सबसे पहला आता है बाइबल, दूसरा आता है अकाउंटेबिलिटी अर्थात उनको हमको हिसाब देना, तीसरा बात आता है हमारे विचार, चौथा बात आता है हमारे ट्रिगर्स और पांच चौथी बात आती है लॉन्ग अर्थात वो किस चीज को चाहत रखते हैं और जो पांचवा आता है इरेडिकेट और छठवा आता है लुक अर्थात उनका देखना नजरिया और सातवा आठवा इंटरचेंज देयर हैबिट मतलब उनका एक चलना और आठवां नौवां आता है फॉरगिवनेस अर्थात क्षमादायी और दसवां आता है शिक्षित होना. ओके सो लेट्स गो विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम आई जस्ट गो टू द फर्स्ट वन. द फर्स्ट वन इज द बाइबल. द बाइबल इज द मोस्ट इफेक्टिव टूल दैट वी हैव दैट वी कैन यूज टू फाइट अगेंस्ट दिस. और सबसे पहला जो बात है हम उसके उसको देखने के लिए चलेंगे क्योंकि बाइबल ही एक सबसे पहला ऐसा कारण है जिसके कारण हम लोग वो बहुत ही महत्वपूर्ण जरिया है जिससे हम लोग बाहर निकल सकते हैं उसको प्रयोग कर सकते हैं. You know, Ephesians chapter 6 talks about the armor of God. और हम लोग सभी लोग जानते हैं कि इफिसियों की पत्री उसका 6 में बताते हैं कि परमेश्वर के हथियार के बारे में बताते हैं. Okay, there is a helmet of salvation, there is a breastplate, there are a lot of elements in that particular passage. और जो जो अभी हमने जो वचन को देख रहे हैं इफिसियों के पत्र 6 का 17 में उधर में बहुत प्रकार के हेलमेट अर्थात जो सुरक्षा के कवच हैं हम उनको देख सकते हैं. इधर में हेलमेट ऑफ सैल्वेशन उद्धार का टोपी इधर में है और आत्मा का सोर्ड भी है. But if you actually look at that particular passage, chapter, let's just go to the passage, Ephesians chapter 6. Look at verse 17. और आइए हम लोग इफिसियों की पत्री उसका 6 अध्याय और उसका 17वीं आयत में हम लोग चलेंगे. उसको जरा ध्यान से देखिए. All the things that are given there is things that we are defending, but there's only one thing you fight with. और यहाँ पर हम लोग बहुत सारी चीजें वहां पर दी गई हैं लेकिन हम एक ही चीज है जिसको हम लोग पढ़ रहे हैं पकड़ते हैं और वो यहाँ पर इसमें दी गई है. Brother, can you read Ephesians chapter 6 verse 17? In Hindi? Yes, please. और उद्धार का टोप और आत्मा की तलवार जो परमेश्वर का वचन है ले लो. Yeah, आत्मा की तलवार, the sword of the spirit, which is the word of God, and this is the only thing that we can use to fight the evil one. Remember this. और आप लोगों को याद रखना है कि जो आत्मा की तलवार है वो जो परमेश्वर का वचन है उसको ले लो. ये वही तलवार है जिससे हम इस युद्ध को जीत सकते हैं. So if you want to fight against the evil one, if you want to fight this battle of pornography, one of the first things that you have to use is your word of God. You use your Bible. और यदि आप इस युद्ध में इस रणभूमि में हैं और आप जो कामोचित्र की बुराई से जो आप जीतना चाहते हैं तो आपको जो परमेश्वर का वचन अर्थात जो आत्मा का जो तलवार है जो वचन है उसको आपको प्रयोग में लाना होगा. Now you can memorize verses which will help you. और आप उन वचनों को आप कंठस्थ कर सकते हैं, याद कर सकते हैं जो आपको मदद कर सकेंगे. You can write verses on a sheet of paper, stick it on walls, stick it on cars, put in your wallet. You know, write these verses that will remind you of how to get away from this particular issue. और आप लोग इस प्रकार से भी कर सकते हैं कि उन वचनों को आप एक पेपर में लिख करके अपने घर में घर की दीवार पर उसको चिपका सकते हैं. आप कार में उसको रख सकते हैं, अपने पर्स में उसको रख सकते हैं क्योंकि जब जब आप इसको देखोगे तो आपको याद दिलाएगा कि आपको क्या करना है. So even today I have these two sheets of paper which has two verses in it. 1 Corinthians 10, 12 and 13 and 1 Peter 5, 6 and 9. These verses I keep carrying it because when I am tempted, I need some verses and sometimes I don't remember it. So I end up taking these verses from my wallet and reading it. और जो अभी सर ने अभी जो दो कार्ड बताए वो कागज के टुकड़ों में दो वचनों को उन्होंने लिखा हुआ है रोमियो की पत्री से और पहला कुरिन्थियों की पत्री से. ये जो वही वचन है क्योंकि सर कई कई बार उनको भूल जाते थे लेकिन सर ने उनको लिख करके अपने पर्स में रख लिया और जब जब भी उसकी जरूरत पड़ती तब सर उसको निकाल करके उसको देख करके उसका प्रयोग करते हैं. You know, I've written bathroom wall. I'll tell you why. Because once when I went to one person's house, I went to use their bathroom. And it's very interesting. On their bathroom wall, they've written full verses.
because anyways you're sitting on the throne, on that particular throne, and you're not doing anything. So you have verses, you can memorize the verses, you can read those verses. So different ways of memorizing verses and understanding. The main thing is you have to have the word of God in your heart so that when you need it, you can fight with it. और सर एक दिन एक व्यक्ति के घर पर जाते हैं, वहां पर वो लोग जब उनका बाथरूम को प्रयोग करने के लिए जाते हैं, तो वहां पर सर को एक आश्चर्य करने वाली बात नजर आई, वो ये थी कि जो उसकी बाथरूम की जो चारों तरफ की दीवार थी, उन पर चारों तरफ बाइबल के वचन ही वचन लिखे हुए थे। और जब वो ऐसे समय था कि जब आप उस एक सिंहासन पे बैठोगे, वो करते समय भी उस सिंहासन पे बैठते समय आप उनको देख करके उनको याद कर सकते हैं। जो मेन तरीका जो है बात है वो यहाँ पर यह कि परमेश्वर के वचन को कैसे भी करके याद करना है उसको, और उसी वचन को याद करके हम उस युद्ध को लड़ सकते हैं। You know, every day you have to do a quiet time, every day reading a word of God. These things are very beneficial to fight this battle, because when this battle becomes real, when you want to fight it, the only thing that really helps you is the word of God, and that's what you need. यदि आप डेली सुबह में बाइबल को पढ़ते हैं, उस पर मनन करते हैं, तो सच में ये बहुत ही अच्छी और एक सतर्क तरीका है जिसको आप प्रयोग कर सकते हैं आपके इस युद्ध को लड़ने में, और इसे जीतने में आपको जो मदद करेगा तो वो है केवल आत्मा का तलवार और जो है परमेश्वर का वचन। Now I just want to go through a few verses that has helped me in the long run. और जो सर को जो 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 जिन बातों ने जिन जिन वचनों ने उनको मदद किया वो उनको हमारे बीच में रखना चाहते हैं। Let's read first Corinthians 10, 12 and 13. चलिए हम लोग पहला कुरिन्थियों उसका 10 अध्याय 12 से 13 तक पढ़ेंगे। Brother, you read all these verses in Hindi. Okay. Yeah, go ahead. पहला कुरिन्थियों 10 अध्याय 12 से लेकर के 13 तक। इसीलिए जो समझता है मैं स्थिर हूँ, वह चौकस रहे कि कहीं गिर ना पड़े। तुम किसी ऐसी परीक्षा में नहीं पड़े जो मनुष्य के सहने से बाहर है। परमेश्वर सच्चा है और वह तुम्हें सामर्थ्य से बाहर परीक्षा में ना पड़ने देगा, वरन परीक्षा के साथ निकास भी करेगा कि तुम सह सको। Okay, it says, let him who thinks he stands, lest he falls. और यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है कि इसलिए जो समझता है मैं स्थिर हूँ वह चौकस रहे कि कहीं गिर ना जाए। You know, many times when we overcome this battle, when we are overcoming this battle, we think, oh, you know, now I'm fine. But you know what? When we think we are fine is when the Satan will give us a kick on our leg and make us fall down. और आप हम में से कई लोग इस प्रकार से होते हैं जो ऐसा समझने लगते हैं कि ओ अब तो मैं इस आदत से इस लत से बाहर निकल आया हूं, और ऐसा सोच करके वो उसके उसको भूल जाते हैं। लेकिन शैतान क्या करता है, उसी टाइम पर एक ऐसा लात हमारे घुटने में मारता है जिसके कारण हम लोग दोबारा सेम उसी आदत में गिर जाते हैं। You know, many of times I've heard teenagers come and tell me, you know, this is very difficult. You know, only I face this a lot. But the Bible itself says this is common to man. You know, no temptation has overtaken you except such as common to man. और बहुत प्रकार के जो युवा लोग हैं, युवा लोग सर से आकर के इस प्रकार के बोलते हैं, सर ये तो बहुत ही कठिन है इस प्रकार से हमको करना, इससे बाहर निकलना, क्योंकि इस प्रकार से ये तो आजकल के सभी लोगों के बीच में साधारण सी बात है जो ऐसा आज चल रहा है। Don't worry, we all have gone through this phase and it is common to each one of us. So if we can overcome it, you can overcome it. Don't worry. और आप लोग चिंतित ना हो, निश्चिंत रहें, क्योंकि इस प्रकार की साधारण समस्या है जो सभी लोगों के बीच में इस प्रकार से चल रही है। जिस प्रकार से यदि मैं इससे बाहर निकल सका हूं तो आप भी बाहर इससे निकल सकते हैं, उससे निश्चिंत रहें। One thing that every day made me was helpful was the last part of the verse says, he will also make the way of escape. और जो सबसे बड़ी बात जो सर को इनको मदद किया है वो जो इस पद का जो आखिरी वचन है वो इस प्रकार से, वरन परीक्षा के साथ निकास भी करेगा कि तुम सह सको। You know, many a times God will prepare a way of escape, but you need to ask and seek that way of escape. Remember this. और कई बार हम लोग इस प्रकार से सोचते हैं कि हम इससे बाहर निकल सकते हैं, निकल जाएंगे, लेकिन हमको ऐसा नहीं, हमको कई बार रास्ते भी ढूंढना पड़ते हैं कि हम कैसे इससे बाहर निकलें। No, God will provide that रास्ता, God will provide that way of escape. और जो परमेश्वर है वो निकास का रास्ता तुम्हारे लिए तैयार करेगा। You know, many a times I would be tempted to do something or look at some pornographic image or something, and I would say, God, create some distraction that I don't get into this. And it's very interesting. Sometimes I'd be at home alone, and the phone, my bell rings,
or my dog starts barking, or my phone starts ringing, or the current goes. So God, every time we provide a way of escape if you ask Him to ask for that. और यदि आप परमेश्वर से इस प्रकार से बोलेंगे कि हे परमेश्वर मुझे इससे निकलने के लिए निकास के लिए एक रास्ता को तैयार करें, यदि आप ऐसा करेंगे तो जिस प्रकार से सर ने कहा अभी की उसी टाइम पर जब आप अकेले हैं तो हो सकता है आपका कुत्ता भूखने लगेगा या फिर आपका फोन आपके जो घर का जो जो वो बजने लगेगी, ये सारे रास्ते परमेश्वर निकास के लिए आपको तैयार करेगा यदि आप उससे बोलेंगे कि मैं इससे कैसे बाहर निकलूं। Next verse is First Peter. We look at First Peter 5:8-9. और हम लोग जो अगला पद है उसको हम लोग पढ़ेंगे, पहला पत्रस 5:8-9 पांच का आठ और नौ। किसको फाड़ खाए, विश्वास में दृढ़ होकर और यह जानकर उसका सामना करो कि तुम्हारे भाई जो संसार में है ऐसे ही दुख सह रहे हैं। No, be sober and be vigilant, it says. Sorry, I didn't get it. It says, be sober and be vigilant. और यहाँ पर कहता है आप लोग सचेत रहो और चौकन्ने रहो। Because the Satan is compared here with a roaring lion. क्योंकि यहाँ पर शैतान को एक गरजने वाले सिंह के साथ उसकी तुलना की गई है। Seeking someone to devour, someone to tear down, someone to make fault. और वो इस प्रकार से चाहता है और इसकी खोज में है कि वो किसी को भी गिराने के लिए, पटकने के लिए वो तैयार है। You know, when you watch Animal Planet, when you watch National Geographic, you can see the lion is, you know, between the grass, slowly coming, you know, camouflaging itself, and suddenly it'll come out and attack its prey. और जब आपने टीवी में जो एक जियोग्राफी नेशनल जियोग्राफी का चैनल आता है तो आपने उसमें अक्सर देखा होगा कि जो शेर होता है वो एक उसमें घास में छुपा हुआ रहता है और वो धीरे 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 आकर के एकदम से जो अपने शिकार पर वो अटैक करता है और उसको खाने का है। You know, same thing, no, Satan is planning every fall of your move. Every time he who fall out or fall because of pornographic addiction, he enjoys it and he wants to tear you down. He wants to tear your relationship with Jesus Christ down. And he is waiting. The Bible says he's like a roaring lion seeking someone to devour. मेरे प्रिय भाइयों, शैतान केवल इसी बात के इंतजार में है कि आपको वो कब गिरा दे, कब आपको फाड़ खाए, और वो यही तो चाहता है क्योंकि वो ऐसा जब आप लोग इस प्रकार से कामचित्र के भावना में जब पड़ जाते हैं, देखने लगते हैं, तो शैतान बहुत ही प्रसन्न होता है। वो केवल एक ही बात को चाहता है और वो चाहता है कि हमारा जो प्रभु यीशु के साथ जो संबंध है उसको फाड़ खाए और जो हमारे उसके साथ जो लगाव है उसको दूर करके हमको वो फाड़ खाए और नाश कर दे। सो द बाइबल सेज बी सोबर and be vigilant, be careful, because the first thought that comes to your mind, that will catch you and they have to tear you down and make you do things. But be sober and be vigilant, because that first thought you need to beat. और जो बाइबल इस प्रकार से कहती है, इसलिए तो बाइबल कहती है कि आप लोग सचेत रहना और सावधान रहना है, क्योंकि वो जो सबसे पहला जो विचार आपके अंदर आता है वही विचार आपको पकड़ लेगा, पटक लेगा और आपको फाड़ खाएगा। So be sober and be vigilant. And let's look at the next verse. James chapter 1 verse 12 and 14. 12 to 14. आइए हम लोग और भी आगे के वचनों को पढ़ेंगे। याकूब की पत्री उसका 1:12 पद में इस प्रकार से लिखा है, धन्य है वह मनुष्य जो परीक्षा में स्थिर रहता है, क्योंकि वह खरा निकलकर जीवन का मुकुट पाएगा जिसकी प्रतिज्ञा प्रभु ने अपने प्रेम करने वालों से की है। Continue, brother. Verse 14:2. जब किसी की परीक्षा हो तो वह यह ना कहे कि मेरी परीक्षा परमेश्वर की ओर से होती है, क्योंकि ना तो बुरी बातों से परमेश्वर की परीक्षा हो सकती है और ना वह किसी की परीक्षा आप करता है, परंतु प्रत्येक व्यक्ति अपनी ही अभिलाषा से खींचकर और फंसकर परीक्षा में पड़ता है। Okay, so it's interesting that, you know, in the Bible, there are a lot of blessed passages. Blessed is a man who does not walk in the counsel of the wicked, or, you know, blessed are those who weep, blessed are those who are sore, blessed are the peacemakers. There are a lot of blessed passages.
और हम बाइबल में इस प्रकार से पढ़ते हैं कि इसमें में बहुत सारे ऐसे आयतें हैं जो धन्यता के बारे में बोलते हैं कि धन्य है वो जो शोक करते हैं, धन्य है वो जो आज रोते हैं, धन्य है वो जो आज भूखे प्यासे हैं। तो इस प्रकार के बहुत सारे धन्य शब्द हैं वो बाइबल में, बहुत सारी ऐसी आयतें को हम लोग पाते हैं। And the blessedness in the Bible compared to the world is much different, because in the world it is blessed is the guy who has a lot of cars, or the blessed is the man who has a lot of wealth or houses or you know good job, blessed is he. But the Bible has a different kind of blessing. लेकिन जो बाइबल के अंदर जो धन्यता के शब्द आशीष नादायक जो शब्द हैं वो इस संसार से पूरी रीति से भिन्न है, क्योंकि संसार के नजरिए से धन्य और आशीष से धन्य व्यक्ति वही है जिसके पास बहुत सारी कारें हैं, बहुत सारा धन है, संपत्ति है, और उसके पास बहुत सारे अच्छे बड़े बड़े बंगले हैं इत्यादि। लेकिन बाइबल जो इसके टोटली अगेंस्ट, इसके अलग है, विपरीत है, एक भिन्न है। Okay, but in this passage is very interesting. It says, blessed is the man who endures temptation. लेकिन यहाँ बाइबल इसलिए इसके अलग इसलिए विपरीत इसलिए है क्योंकि बाइबल कहती है कि धन्य है वो जो इन परिस्थितियों को सामना करता है। You know, I have not met not even one person who is not tempted in this world. मैं ऐसा आपको इल्जाम नहीं लगा रहा कि एक ही व्यक्ति है जो इन सारी प्रकार की अभिलाषाओं में फंस गया हो। You know, but it says, if you endure temptation and you have been proved, then you receive a crown of life. और जब बाइबल इस प्रकार से कहती है कि जब आप इन अभिलाषाओं में फंस करके जब आप उनका सामना करते हैं और जब आप जीत जाते हैं तो आपको जीवन का मुकुट दिया जाएगा। You know, you don't have to do many things. You just have to fight this temptation and overcome the temptation. And the Bible says you will get the crown of life. और आपको बहुत सारा कार्य करने की जरूरत नहीं है, केवल आपको एक ही कार्य करने की जरूरत है, वो है आप इस युद्ध को जीतना है। जो अभिलाषा के कारण आप फंस गए, प्रलोभन में फंस गए, उससे आपको बाहर निकलना, जीतना है। और जब आप जीत जाएंगे तब परमेश्वर आपको जीवन का मुकुट से नवाजेंगे। And you can never say that God is tempting you. और आप इस प्रकार से नहीं कह सकते कि परमेश्वर मुझे प्रलोभन देते हैं। You're either tempted by your own evil desire that is in you, or Satan is putting those thoughts and tempting you. और आपके अंदर जो प्रलोभन आते हैं वो आपके खुद के विचारों के कारण, अभिलाषाओं के कारण होता है, या फिर शैतान आपके मन में इस प्रकार के विचारों को डालता है। But I like to encourage you to fight this battle, because in the Bible, blessed are those who fight these battles and overcome their temptation, and when they are proved, they will receive the crown of life. और मैं आप लोगों को उत्साहित करना चाहता हूं क्योंकि बाइबल का वचन परमेश्वर में इस प्रकार से कहता है कि आपको इस युद्ध को लड़ना है, और इस युद्ध को लड़ना ही नहीं वरन आपको जीतना है, क्योंकि वचन कहता है कि धन्य है वो जो इस इन सारे अभिलाषाओं को वो जीत का है, बाहर निकलता है और उसको जीवन का मुकुट दिया जाएगा। Okay, next passage is Hebrews chapter 4 verse 14 to 16. और जो अगला जो वचन है 4 का 14 से 16 तक। Let's just read Hebrews chapter 4 verse 15. आइए हम लोग 15 Ephesians. Hebrews 4:15. इब्रानियों की पत्री 4 का 15 से 16 तक। क्योंकि हमारा ऐसा महायाजक नहीं जो हमारी निर्बलताओं में हमारे साथ दुख नहीं उठा सके, वरन वह सब बातों में हमारे समान परखा तो गया तो भी निष्पाप निकला। इसीलिए आओ हम अनुग्रह के सिंहासन के निकट हिया बांधकर चलें कि हम पर दया हो और वह अनुग्रह पाएं जो आवश्यकता के समय हमारी सहायता करता है। You know, many times people say, you know, no one understands this issue that I'm struggling with. No one understands. कई बार हम लोग आप इस प्रकार से सोच लेते हैं कि अरे मुझे तो कोई समझने वाला ही नहीं है, मुझे तो कोई मेरी बात को कोई समझता ही नहीं है। But the Bible says Jesus Christ, he is the only one who can really sympathize with us, because he was tempted like each one of us, but yet without sin. और क्योंकि आप लोगों को मैं यह बात दिलाना, ढाढ़स बंधाना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह ऐसा नहीं है। प्रभु यीशु मसीह आपकी इस अवस्था को समझ सकते हैं क्योंकि प्रभु यीशु मसीह का भी इसी प्रकार की बातों से उनका प्रलोभन हुआ था, लेकिन वो उन सभी से पाप रहित रहे। No, it's interesting. Many a times, the best people to sympathize or empathize with you is the people who have gone through the same situation. और आप इस प्रकार से जगत में पाएंगे लोगों को कि जो जो लोग इस प्रकार की परिस्थितियों से होकर के गुजरे हैं, उनको आप पर दया आएगी और वो आपकी परिस्थिति को समझ सकेंगे।
Okay, but it's interesting that they have gone through it and maybe they have also fallen. Like, I am trying to help you out because I have fallen once. But it's interesting how Jesus has gone through this. He was tempted, but he has not fallen. But he can still sympathize with us. लेकिन मैं इससे बढ़कर के आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि आप आपके बीच में इस प्रकार के लोग आप पर तरस खाएंगे, आपको आपको शांत ढाढ़स बनाएंगे, लेकिन वो हो सकता है इसमें वो आपको ढाढ़स बनाने के बाद में वो लोग इसमें दोबारा गिर सकते हैं, लेकिन प्रभु यीशु मसीह ऐसे नहीं है। उनका प्रलोभन तो हुआ इन सारी चीजों से, लेकिन वो इन सारी चीजों में कभी गिरे नहीं, वरन वो पाप रहित रह करके वो जीवन को जिए, इसलिए वो आपको समझ सकेंगे। And he's sitting in the right hand of God, interceding for us. Because when we sin, he's interceding for us and saying, you know what, I've paid it on the cross for this person's sin. So we have a great high priest who can sympathize with us and who can forgive our sins and accept us who we are. और इसलिए क्योंकि प्रभु यीशु मसीह अभी जो पिता के दाहिनी ओर विराजमान हैं और वो हमारे लिए हर समय निवेदन करते रहते हैं और वो इस प्रकार से कहते हैं कि नहीं, ये व्यक्ति जिसके लिए मैंने पहले से ही कीमत को चुका दिया उस क्रूस के ऊपर, इसलिए वो मेरे लिए निवेदन करते हैं और वो पिता के सामने आज वो दाहिनी ओर विराजमान है और वो मुझे समझ सकते हैं। So the last verse is a very small verse which has helped me a lot. James chapter 4 verse 7. और जो आखिरी पद है जो सर को बहुत ही ज्यादा मदद किया है वो याकूब की पत्री 4:7 में इस प्रकार से लिखा है, इसीलिए इसीलिए परमेश्वर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो वह तुम्हारे पास से भाग निकलेगा। It tells three things: submit to God, resist the devil, and he will flee from you. और ये तीन बातें यहाँ पर वो वचन में यहाँ पर लिखा हुआ है, इसलिए तुम परमेश्वर के अधीन हो जाओ, शैतान का सामना करो और तीसरी बात जो है वो आपसे भाग जाएगा। Just submit to God, you don't have to fight the devil, resist the devil and he will go. और आपको कुछ नहीं करना है, आपको लड़ाई नहीं लड़नी है, केवल एक ही बात करनी है कि परमेश्वर को आप अपने आप को सौंप दें और उसके अधीन हो जाएं, दूसरी बात शैतान का सामना करें और तीसरी बात अंत में क्या होगा, वो शैतान आपके वहां से भाग जाएगा। You know, many times when I was tempted to do watch something or watch maybe someone walking down the road, you know, in a bad way, I have just, you will not believe me, I would just close my eyes wherever I would say, God, I submit to you, I want to resist temptation, I want to resist this devil's temptation that he's put in my heart. Please let this temptation go away. Let me to walk by your ways. And it is true. और जब सर के सामने कभी इस प्रकार की परिस्थितियां, कई बार ऐसी परिस्थितियां सर के सामने सर के जीवन में आई, जब जब ऐसी परिस्थितियां आई तो सर ने केवल एक ही काम किया, सर ने अपनी आंखों को बंद करके प्रभु से कहा, प्रभु मैं आपके अधीन होना चाहता हूँ, ओ इस जो जो प्रलोभन आए हैं उसके लिए मैं आपको, मैं शैतान का सामना कर रहा हूँ, जो शैतान ने मेरे अंदर जो प्रलोभन डाले हैं मैं उनसे प्रभु जी मैं बचना चाहता हूँ। और सर इस प्रकार से प्रार्थना करते हैं और परमेश्वर से कहते हैं, प्रभु मैं आपको समर्पण करता हूं, आपके अधीन हूं, मैं शैतान का सामना कर रहा हूं, और अंत में देखते हैं वो शैतान के मन से वो विचारों को हटा देता है। You know, you have to submit to God and say, God, I am powerless. I can't do this on my own. Lord, help me that this will go away. And yes, God will every time provide an escape route if you ask him, and he will give you that escape route. और आप यदि आप परमेश्वर से इस प्रकार से यदि बोलेंगे, यदि आप अपने आप को परमेश्वर के अधीन करेंगे और परमेश्वर से यदि ऐसा कहें, प्रभु मेरे ये सामर्थ्य की बात नहीं है कि मैं इस युद्ध को जीत सकूं, इन प्रलोभन से मैं बाहर आ सकूं, मुझे मदद करें, मुझे सहायता करें, यदि आप ऐसे परमेश्वर के साथ में उसके अधीन हो जाएंगे, परमेश्वर आपको उसमें विजय दिलाएंगे और शैतान आपके दूर से भाग जाएगा। So our first thing that we use for the battle of life to fight against this battle of pornography is, number one, to use our Bible as our sword of the spirit to fight against the evil one. इसीलिए जो हम सबसे पहला हथियार जो हम इस जो लोग जो कामो चित्र को देखने की लत में फंस चुके हैं, जो युद्ध को लड़ रहे हैं, उससे जीतने के लिए सबसे पहला कार्य वो करते हैं, वो है सबसे पहला कार्य वो है बाइबल को प्रयोग करना। You know, do your quiet time every day. Memorize verses, write down verses, remind yourself about verses. These kind of verses which will encourage you to resist this kind of temptations and walk according to the ways of the Lord that Lord wants you to walk to.
और आपको इसलिए प्रतिदिन आपको बाइबल पढ़ना है और बाइबल के साथ साथ आपको उस पर मनन भी करना है, वचनों को याद करना है और वचनों को कुछ पेपर शीट में लिख करके आप या तो घर में चिपका दें उसको या फिर अपने पर्स में रख लें और लगातार रीति से आपको ऐसा ही करना होगा। और जब आप ऐसा करेंगे तो आप जो शैतान के जो प्रलोभन आते हैं उनका आप सामना करने पाएंगे और अंत यही होगा कि आप विजयी होंगे और शैतान आपके सामने से भाग निकलेगा। The second one is accountability. और जो दूसरी बात जो हमने देखी थी वो है accountability, अर्थात हमको हिसाब देना। You know, you need to speak to someone who will keep you accountable about this particular problem. और इसलिए आप लोगों को आपको किसी को बताना होगा, किसी को हिसाब देना होगा जो आपको इस समस्या से निकलने में जो आपको निजात दिला सकते हैं, मदद करते हैं। You know, one fine day I realized that, you know what, I need to get out of this nonsense. I need to get out of this problem that I'm facing. और सर ने एक दिन सर के साथ ऐसा हुआ कि वो उनके सामने भी इस प्रकार का एक दिन था जब उन्होंने कहा नहीं नहीं मैं इस प्रकार की जो बहुत सारे प्रकार की समस्या है इससे मैं बाहर निकलना चाहता हूं, इसको छोड़ना चाहता हूं। So what I did is I went and I called one of my professors that time when I was studying. I went and called him. He was a believer and I called him. I said, you know what, I'm struggling with this particular issue, can I come and see you? And one of the first steps I did was accountability. I went and spoke to someone older who would help me out. और सर ने एक दिन ऐसा किया कि वो इस समस्या से बाहर निकलना चाहते थे, इसलिए जब वो कॉलेज में पढ़ते थे उस कॉलेज के प्रोफेसर को उन्होंने बुलाया और वो एक विश्वासी मसीह भाई था और उनको बुला करके उन्होंने कहा सर मैं इस प्रकार की समस्या का सामना कर रहा हूँ, मैं इससे बाहर निकलना चाहता हूँ, क्या मैं आपसे कुछ बात बता सकता हूँ या शेयर कर सकता हूँ? तो वो सर के सबसे पहला जो कार्य उन्होंने सर ने जो किया था वो सर को सब कुछ उन्होंने खुल के बता दिया। Therefore, confess your sins to each other and pray for each other. और क्योंकि आप इस बात को जानते हैं कि याकूब के पत्री में इस प्रकार से लिखा है कि आप अपने पापों को एक दूसरे के सामने अंगीकार करो और एक दूसरे को क्षमा करो। You know, this whole confession, okay, yes, you have to confess to our Lord Jesus Christ first, that's for sure. But confessing to each other and keeping each other accountability, which makes us even more stronger and makes us even more our bond closer, so that we'll be able to live a righteous and sanctified life. और इसीलिए ऐसा क्यों है? सबसे पहले ये तो बात सही है कि हमको प्रभु के सामने अपने गुनाहों को पापों को अंगीकार करना है, लेकिन उसके तत्पश्चात हमको एक दूसरे के सामने एक दूसरे को मतलब एक हिसाब देने वाला को हमको सामान उसको दे रहा है, एक दूसरे के साथ हम अपने गुनाहों को अपराधों को शेयर कर सकते हैं और एक दूसरे को जवाब दे ही हमको रहना है। You know, Proverbs 21:27 verse 17 says, iron sharpens iron, so a man sharpens the countenance of his friend. Yes, Proverbs which one? 27 verse 17. और यदि हम लोग नीति वचन उसका 27 का 27 verse 17. Yes. और 27 का 17 पढ़ते हैं, जैसे लोहा लोहे को चमकाता है चमका देता है वैसे ही मनुष्य का मुख अपने मित्र की संगति से चमकदार हो जाता है। So if we really need to help someone, we need to help each other out first. और सबसे पहले यदि हमको किसी की मदद की जरूरत है तो हमको सबसे पहले दूसरे की मदद करना होगा। So you need to maybe this person might be someone who's mature, who's gone, who's much mature, who's someone who has maturity, who is an authority, who you can freely speak to, who will keep the secrets. This person should be this kind of a person. और आपको आपको एक ऐसे व्यक्ति को देखना है जो आपसे कहीं गुना ज्यादा बड़ा हो और समझदार हो और वो काफी आपसे उम्र में भी बड़ा हो और आप एक ऐसे विश्वासी व्यक्ति के साथ में आप शेयर करें जिस जो व्यक्ति आपकी बातों को किसी को भी शेयर नहीं करेगा, आपको उसको पूर्ण भरोसा होना चाहिए, ऐसे व्यक्ति के साथ में आप उनको शेयर करें। But this person should keep you accountable and should be able to ask you, hey, how are you doing? Or you should be able to meet that person regularly till you are able to stay out of it. So this person is your accountability partner and this person should be able to help you to relieve it or, you know, be able to confess to this person.
और ये जो व्यक्ति है, ये व्यक्ति आपके प्रति वो जवाबदेही होना चाहिए, वो आपका एक जवाब देना होना चाहिए, आपसे वो पूछना चाहिए, हे भाई आप कैसे हो, क्या कर रहे हो, अभी कैसे चल रहा है आपके जीवन में, अभी किस प्रकार का आपका माहौल है, क्या क्या चल रहा है, मतलब इस प्रकार की बातों में वो आपका जवाब उत्तरदायी होना चाहिए, उत्तरदायित्व निभाए अपने कि आप क्या कर रहे हो, और आपको वो इस प्रकार की बातों से आपको उलझने से आपके बारे में सोचता रहे, पूछता रहे। But it's interesting that it can be multiple people also actually. और ये ऐसा भी संभव है कि आपके सामने बहुत प्रकार की समस्याएं हो सकती हैं। No, it could be multiple people who are keeping you accountable. और ऐसा भी हो सकता है कि बहुत सारे लोग जो है आपके प्रति उत्तरदायित्व रखें। You know, I've had older people who asked me. I've had my own friends who asked me. When I went to US, I had got a mentor there, and that person used to keep me accountable. So wherever I went, I found people who will keep me accountable and who will ask me these questions, these tough questions as to how I'm doing with this respect to this thing. और सर को सर के जीवन में जो इस प्रकार से हुआ, सर के जीवन में बहुत सारे लोग, उत्तरदायित्व रखने वाले लोग उनके जीवन में आए, क्योंकि जब वो यहाँ पर थे तब उनके जो जो बड़े बुजुर्ग लोग थे वो लोग भी उसके दोस्त भी थे, वो भी उनके प्रति उत्तरदायित्व को रखते थे, लेकिन जब वो अमेरिका में भी गए वहां पर भी उनके कुछ ऐसे लोग थे जो उनके बारे में उत्तरदायित्व लेते थे और उनसे हमेशा पूछा करते थे इस प्रकार की समस्याओं को। और इसी प्रकार से सर जहां कहीं भी गए उनके प्रति उनको उत्तरदायित्व रखने वाले लोग उनको। You know, my one of it's interesting. You know, recently I was speaking to one of my mentors. Now he's in the US, and he was saying that his mentors keep him accountable even till today. और एक सर का एक दोस्त है जो इस प्रकार से बोलता है कि जब वो इस प्रकार की बातों में था तो वो उसका जो सर का जो दोस्त था, दोस्त का जो गुरु था, वो इस प्रकार से बोलता था, वो उसको अभी तक उत्तरदायित्व रखता है उसके बारे में। So this is very necessary because we cannot fight this battle on our own. And Christ is placed, Jesus is placed us in a community to help each other out. And so we need to hold each other's back, keep each other accountable. And you also need someone accountable to someone who's older, who's gone through this and who's better able to help you out. और आपको इसमें सबसे पहले जो है आपको परमेश्वर की मदद की आवश्यकता है, आपको सबसे पहले परमेश्वर के प्रति आपको उत्तरदायित्व रहना है, और उसके साथ साथ जो आपके दोस्त लोग हैं, आपसे बड़े और बुजुर्ग लोग हैं जो इस प्रकार की समस्याओं से होते हुए वो गुजरे हैं, इन बातों को वो जानते हैं आपके प्रति, वो लोग उत्तरदायित्व रखें और आप उनको उत्तरदायी रहें। And if you are an older person listening to this message, you should be an accountability partner for many younger people, and you should be available. That means that when they tell you something, that you have to keep it to yourself, and you should be able to guide them and nourish them and help them to come out of it and not share to everyone in the church about it. और जो आज बड़े और बुजुर्ग लोग यहाँ पर जो सुन रहे हैं, जो उम्र के तकाजे से वो बड़े हैं, उनको मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि आप लोगों को जो युवा लोग हैं उनको आप उत्तरदायित्व रहना है, आप उनको कि आपको एक उत्तरदायित्व रखना है, और आप उनको समझाते भी रहें कि आपको कैसे इससे बाहर आपको निकलना है, आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इस प्रकार से आप उनको बताते रहें हमेशा। Third one is you should control your thoughts. सबसे पहली बात जो आपको करनी है वो आप अपने विचारों को अपने नियंत्रण में रखें। So first we talked about Bible. So सबसे पहली बात हमने अभी विचार किया था वो है Bible. Second thing we talked about you should have an accountability partner. और दूसरा जो हथियार हमने अभी देखा है वो था accountability, अर्थात हमको उत्तरदायी रहना है दूसरों के प्रति। Third one is that you should be able to control your thoughts. और जो तीसरी बात जो हमको आज देखने के लिए जा रहे हैं वो है हमारे विचारों को अपने नियंत्रण में रखना है। You know, Ted Roberts, one of the books that I read, he said this. He said, our biggest sexual organ is our brain. और एक जो जो एक व्यक्ति है जिसका नाम है टेन रॉबर्ट्स है, उसने इस प्रकार से कहा है कि सबसे बड़ा जो कामो चित्र का जो यंत्र है वो है हमारा मस्तिष्क। In our brain is where everything works, you know, everything, all the machinery is working in our brain, and that is what makes us do different things.
और जो हम लोगों को जानते हैं कि हमारे शरीर में जो सबसे ज्यादा चलने वाला जो यंत्र है वो है हमारा मस्तिष्क, क्योंकि हमारे मस्तिष्क में ही इस प्रकार की सारी प्रक्रियाएं हमेशा चालू रहती हैं और उसी के अनुसार हम लोग प्रेरित होते हैं कि हम ऐसा करें। Let's look at 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5. और चलिए हम लोग पहला कुरिन्थियों 10 अध्याय पढ़ेंगे। 2 Corinthians 10 3 to 5. अच्छा, दूसरा कुरिन्थियों की पत्री उसका 10 का 3 से 5 तक। Okay, the first verse says, for though we live in the world, we do not wage war as the world does. और यहाँ पर हम लोग कहते हैं कि तो भी हम शरीर के में चलते फिरते तो हैं, तो अभी शरीर के अनुसार नहीं लड़ते। Okay, we as Christians don't wage war like the world does. You know, the war that the world fights are different kind of war, but our fight as Christians are different other kinds of wars. और जो हम लोगों का जो लड़ाई है वो लड़ाई हमारे संसारिक जो लोग लड़ते हैं उसके अनुसार नहीं है, लेकिन हमारा जो लड़ाई है वो लड़ाई उन संसारिक लोगों से भिन्न है, उनके विपरीत है। You know, the world might say, you know, you think whatever you want, you do whatever you want, you live however you want. और संसार इस प्रकार से कहता है, अरे आप तो करो जो आप कर सकते हो, जितना आप कर सकते हो, जहां कहीं भी आप कर सकते हो, जैसा भी कर सकते हो वो करो। But when we fight, if you look at verse 2, when we fight, we don't fight with the weapons that the world does, but we fight with weapons that can break strongholds. और हम लोग यदि हम मसीह लोगों के बाद में आए तो हम लोगों का जो लड़ने का जो तौर तरीका है वो संसार के रीति नहीं, क्योंकि हमारा जो लड़ाई होता है हम एक ऐसे हथियार को प्रयोग करते हैं जो वचन 2 में लिखा है, जो जो हमारे जो स्ट्रॉन्ग होल्ड होते हैं, जो मजबूत पकड़ होती है उसको भी तोड़ देता है। You know, today our stronghold might be pornographic scenes or sexual scenes or having a relationship with another person, or it can be different other things. I talked about addictions before. It could be some addiction, you know. But the power that God gives us, we're able to break these, even demolish these strongholds. और मैं जैसे कि आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ कि कई प्रकार की लतों से जो लोग परेशान हैं, उनमें से ये जो कामोचित्र की जो देखने की जो लत है, इस लड़ाई को आप लोग लड़ रहे हैं। मेरे प्रियो, बताना चाहता हूं कि इस लड़ाई से जीतने के लिए आपको जो शक्ति सामर्थ जो परमेश्वर देते हैं वो आपकी इस करी और जो ताकत और सामर्थ को वो उसके जो मजबूत पकड़ है उसको तोड़ने में समर्थ है वो हथियार। But what are the main things that is necessary to demolish these strongholds is to the third verse says, take every thought captive to make it obedient to Christ. और सबसे जो मजबूत हथियार है, जो कामयाब हथियार, कारगर हथियार है, वो यही है हमें इन सारी लड़ाई को लड़ने से। सबसे बड़ी बात, हम अपने विचारों को नियंत्रण करके परमेश्वर के आज्ञाकारी रहें। No, you not only take the thought captive or control the thoughts, but you make it obedient to what Christ wants you to make it obedient to. केवल आपको इतना ही नहीं करना है कि आप अपने विचारों को नियंत्रण में रखें, वरन आपको मसीह के अधीन उन विचारों को आज्ञाकारी रखना है। You know, I tell you why this is very important. मैं आपको बताना चाहता हूँ ये क्यों इतना महत्वपूर्ण है। Maybe today when I got up, when I got up, like, oh, today night, no one is at home, so I will open my laptop, I will take my phone, and I will go to this website and watch this. और सर इस प्रकार से बोल रहे हैं कि आप ऐसा कभी कभी सोच सकते हैं कि आज घर पे कोई नहीं है, या मैं अपना लैपटॉप या मोबाइल को लूंगा और इस वेबसाइट में जाकर के मैं उसमें से कुछ देखूंगा। Then in the afternoon I'm going to play cricket or I'm going to play basketball or football, and while I'm playing I'm thinking, oh, night time, I will do this today, I will have some excitement. और जब आप दिन हो जाता है, दोपहर हो जाता है, तो आप उस टाइम पर फुटबॉल खेलने चले जाते हैं या बास्केटबॉल खेलने के लिए चले जाते हैं। वो जब खेलते समय आपके मन में वो विचार रहते हैं, ओ आज संध्या के समय में मैं वैसा करने वाला हूँ। Now this is slowly growing and growing and growing, and our climax is this, what you're going to do in the night. और ऐसे इसका प्रक्रिया ऐसे होती है कि आप धीरे धीरे उसको आप अपने मन में विचार करते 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 आप बढ़ाते चले जाते हैं, और इसका अंत केवल यही होता है कि आप शाम को जाकर के रात में जाकर के वही कार्य को करते हैं। When did it start? ये कब इसका शुरुआत हुआ? The first thought in the morning. जो सबसे पहला विचार जो आपके मन में आया। So it's very important to fight that first thought.
So, सबसे पहले ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि हम अपने जो सबसे पहला विचार हमारे मन में आता है उससे हम उसको विजयी करें, विजयी हों या उससे लड़ें। You know, it's very important when you get that first thought to close your eyes and say, God, this first thought that has come to tempt me to fall into sin, Lord, I pray that you will remove it and that this thought will not continue into action. और आपको सबसे पहले जब आप परमेश्वर से इस प्रकार से कहें, परमेश्वर से प्रार्थना में कहें कि प्रभु ये जो सबसे पहला विचार जो मेरे मन में आया है पिता, जो ये जो प्रलोभन मेरे मन में आया है प्रभु, मैं इससे चाहता हूं कि जो मुझे गिराना चाहता है मुझे अब बचाएं, और मेरी ये विनती है कि ये पूरे दिन में ये विचार मेरे मन में दोबारा ना आए, वैसी प्रार्थना करें सुबह में। So make every thought captive to make it obedient to Christ. इसीलिए अपने विचारों को आप अपने वश में करके परमेश्वर के प्रति आज्ञाकारी बनाएं। फर्स्ट वन इज बाइबल, सबसे पहला है बाइबल। सेकंड वन इज हैव एन अकाउंटेबिलिटी पार्टनर, और दूसरा है जो उत्तरदायी मित्र या फ्रेंड। थर्ड वन इज मेक एवरी थॉट कैप्टिव, और जो तीसरी बात है वो हमारे हर एक विचारों को अपने वश में करना। द थर्ड वन इज triggers, remove triggers. और जो जो चौथी बात है वो triggers, अर्थात खटके को दबाना, triggers. What, like for example, I'll tell you, if I take a bowl of chocolate and or ice cream and put it in front of you, and I'll tell you, I'm just leaving this in front of you, what will you do? और यदि मान के चलो ऐसा सोच के देखो, यदि मैं एक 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 डब्बा में चॉकलेट लेता हूं और उनको मैं आपके सामने उनको रख देता हूं, और रखने के बाद मैं आपको रख दूंगा, तो आप उससे उनसे क्या करेंगे, क्या करना है सोचेंगे आप? You know, first you look at it, first you'll touch it, then if in the next 1 hour if I don't come, you will slowly start eating those chocolates. और आप सबसे पहले क्या करेंगे उसको, सबसे पहले तो बड़े ध्यान से आप लोग देखेंगे अपने नजरिए से, फिर उसको धीरे धीरे आप उसको छूने के प्रयास करेंगे, और जब मैं नहीं आऊंगा तो आप धीरे से क्या करेंगे, उसको खाने का प्रयास करेंगे। So there are many things that trigger this particular thing to watch these pornographic things. और इसीलिए इसी तरीके से हमारे मन के अंदर भी कई प्रकार के ऐसे खटके अर्थात ऐसे विचारधाराएं आती हैं जो हमको इस प्रकार से करने के लिए विवश करती हैं। You know, it can be a room, it could be when you are alone, it could be in the nights, it could be different things that will trigger you to do something like this. और इसलिए वो कई प्रकार की ऐसी बातें हो सकती हैं, और या जो आपको ऐसा करने में विवश करेंगी, वो हो सकता है आपका रूम अकेलापन हो, या आपका मोबाइल हो, या फिर आपका रात हो, या आप घर पे कोई ना हो, इसी प्रकार से कई प्रकार के आपको जो ट्रिगर्स हैं वो आपको मजबूर कर विवश कर सकते हैं ऐसा करने के लिए। And there's something called as halt. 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 Yes. Halt. और जो सॉरी halt stands for hungry, angry, lonely, tired. लेकिन इसमें एक जो रसायन है जिसको कहते हैं होल्ड, और जो होल्ड केवल वो तीन बातों के लिए, एक क्रोध के लिए, भूख के लिए, वो हमेशा उसके तत्पर रहता है। Okay, there are four things. Hungry. और इनमें चार बातें हैं, सबसे पहला है भूख, एंग्री, दूसरा है क्रोध, लोनली, तीसरा है अकेलापन, टायर्ड, चौथा है थकान। I'll give you a small example. और मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देना चाहता हूँ। Imagine you had a long day. और आप जरा विचार करके देखिए, आप विचार कीजिए कि आप एक दिन पूरे रहे। You had exams the full week. और आपके आपके जो परीक्षा है वो पूरे हफ्ते में चलती रही। Okay, you had exams and you finished all your exams and or you finished a long week of work and you come back home. और आप जरा इस प्रकार विचार कीजिए कि आपने पूरे हफ्ता की जो परीक्षा थी, आपका जो एक हफ्ते का कार्य था, उसको आप करने के बाद में आप घर पे वापस आते हैं। Now you want to treat yourself. अभी आप ऐसा विचार करेंगे कि मैं अपने आप को अभी गिरने नहीं दूंगा। No, you want to treat yourself. You want to treat. How do you explain treat? You want to treat yourself. Like you want to do something. Reward yourself. Sorry. Reward yourself. Yeah. और आप इस बात को आप ऐसा करते हैं कि मैं अपने आप को इस प्रकार से रोक सकता हूं ऐसा करने से। नो यू वांट टू लाइक फॉर एग्जांपल यू वांट टू हैव अ गुड टाइम, और आप ऐसा चाहेंगे कि आपको एक बहुत अच्छा समय आपको मिले। Because the full week you have been studying and you have been tired, you've been work and all that, and now you want to reward yourself or you want to do something good.
और आप जो आप पूरे पूरे दिन से या पूरे हफ्ते से जो थके हुए थे, आप आकर के चाहेंगे कि मुझे इस थकान से राहत मिले। Okay, so what you will do? You will go and watch something pornography, so you will treat yourself. और जब आप क्या करेंगे इस समय में? ऐसे समय में आप लोग जाकर के अकेले में जाकर के आप कामोचित्र की जो वीडियो है और जो कामोचित्र के चित्रों को आप लोग देखेंगे और देख करके आप अपने आप को आराम महसूस करेंगे। Or then you will be satisfied, you know. और आप अपने आप में फिर संतुष्ट हो जाएंगे। The same thing with hungry. Sometimes you are hungry. Sometimes you are angry with someone. Sometimes you are lonely. You are saying my friends are not good. My parents are not good. So then what happened? You said, you know what? I don't like any of these people. And you will go watch something and you will treat yourself again. और आप क्या करेंगे इसी प्रकार से? जो जो भूख है और वो जो क्रोध लगना है वो इसी प्रकार से आप लोग क्या करते हैं कि जब जब आपके सामने इस प्रकार की समस्या आती है तो आपको ऐसा लगता है कि नहीं नहीं मुझे इस प्रकार की कोई सी बातें पसंद नहीं है, मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं ऐसा नहीं सोच सकता। इसलिए आप क्या करेंगे, आप अकेलेपन में जाकर के वो इस प्रकार के कामोचित्र के वीडियो को देखकर अपने आप को संतुष्ट करने का प्रयास करेंगे। सो यू नीड टू फिगर आउट व्हाट इज ट्रिगरिंग यू टू डू दीस थिंग्स। इट कुड बी एनीथिंग, इट कुड बी अ रूम, इट कुड बी अ प्लेस, इट कुड बी अ टाइम, it could be things like angry, hungry, lonely, tired. It could be anything, and you need to figure out what triggers you, what pushes you to do these kind of things. और लेकिन आपको इस बात को सोचने का और इसको ढूंढने का आपको कोशिश करना चाहिए कि आपको ऐसी कौन सी बात है या कौन सा आदत है जो आपको ऐसा करने पर मजबूर कर रही है। Okay, and you need to figure those triggers out and then remove it. और आपको उनको सबसे पहले उनको बाहर लाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा। और आप उनको जब अपने मन में बाहर ला के आएंगे, ओके ये चीज मुझे गिरने के लिए, उस ऐसा करने के लिए विवश कर रही है, मैं उसको मूव कर दूंगा, उसको रिमूव कर दूंगा, हटा दूंगा। Okay, let's go very fast. The next point is remember this process of coming out of watching pornography and watching the sexual things is going to be a long process. और मैं आपको जैसे पहले बता चुका कि जो लोग कामोचित्र के चित्रों को देखते हैं वो एक बहुत लंबा प्रोसेस है, बहुत लंबा प्रोसेस है। You know, if for years you have been watching something like this and to suddenly get out of it, it might not happen in one day. और जब आप लोग इस प्रकार की बातों को यदि करते चले आ रहे हैं तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप अचानक से इसको रोक दें या एक ही कारक के कारण, एक ही समस्या के कारण आप इसको रोक दें। But the earlier you get out of it, the better. If the longer you take, the longer you wait, you say, I will do later, I will do later, I will do later, then it's going to affect you more and it's become even more difficult to come out of it. और यदि आप इस प्रकार से यदि अपने मन में विचार रखते हैं कि नहीं मैं इससे बाहर निकल आऊंगा, मैं इसको बाद में छोड़ दूंगा, मैं इसे बाद में करूंगा, तो आपको बताना चाहता हूं कि आप इसको और भी कठिन आप कर रहे हैं, आप इसमें उलझते जा रहे हैं। You know, sin is so much in us that we should be very careful that we should stay away from it and not be attacked by it. We will be attacked by it, but we should stay away from it and as much as possible make every effort to kind of throw it away. और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो पाप है, इस प्रकार के पापों से हमको हर मुमकिन कोशिश करना चाहिए आपको कि आप इस प्रकार की समस्याओं में ना उलझें, ना ही पड़ें, वरन आपको हर एक मुमकिन कोशिश करना, हर समय ऐसा सोचना है कि मैं आप कैसे इस प्रकार की समस्याओं से बाहर निकल करके इनको अपने जीवन से बाहर निकाल के फेंक दो। It will take a long time. So, और ये persevering and you one day you'll be able to come out of it fully. Remember this. और आप याद रखिए कि आपको ऐसा करने के लिए बहुत लंबा समय की आवश्यकता है, और जब आप इसको लगातार रीति से करते रहेंगे तो याद रखना आप एक दिन इससे बाहर निकल सकते हैं। Some will be able to come out of it even in a day. और कुछ लोग इस प्रकार से विचार करते हैं कि एक ही दिन में वो इससे बाहर निकल आते हैं। The next one is eradicate or destroy things that is causing you to fall. Destroy it. और जो जो इराडिकेट जो जो छठवीं बात है वो है इराडिकेट, अर्थात उन चीजों को आप नाश कर दें या मिटा दें उनको जो आपको ऐसा करने के लिए विवश कर रही हैं। In Matthew 18 verse 8 and 9 it says that if your hand causes or a foot causes you to sin, cut it and throw it. If your eye causes you to sin, pluck it and throw it. और जो मत्ती रचित सुसमाचार उसका 18 का 8 में जब यदि हम पढ़ते हैं, यदि तेरा हाथ या पांव तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट कर फेंक दे। You know, if you have these kind of, you know, Jesus is saying this, he's not telling you to literally cut it and throw it. But what he's trying to say is if there is something that is causing you to sin and you have to remove it fully, then remove it.
और प्रभु यीशु मसीह ऐसा नहीं कह रहे हैं यहाँ पर कि आपको उसको थोड़ा थोड़ा करके काट के फेंकना है, नहीं, लेकिन प्रभु यीशु मसीह ऐसा कह रहे हैं कि यदि आपको आपका कोई भी पाप या हाथ या कोई भी वस्तु या चीज आपको जो पाप करने के लिए व्यवस्थ कर रही है, ठोकर का कारण बन रही है, तो आपको उसको पूरा ही एक ही बार में काट के फेंकना है। You know, maybe like for example, I know one person, whenever he goes to any hotel, like he's a traveling person, whenever he goes to any hotel and there is a TV in that hotel, he will tell those, call those people and say, I want the TV removed from the hotel before I come. And he makes sure that the TV is out because he knows that the TV is the one that causes him to sin. और एक व्यक्ति को सर जानते हैं भली बात ही कि वो एक यात्रा करने वाला व्यक्ति है और वो हमेशा जब भी होटल में वो विश्राम करने के लिए जाता है तो सबसे पहले वो उनको फोन करके यही बोलेगा कि भैया उस जो रूम में जहां पर मैं विश्राम करूंगा वहां पर कोई टीवी नहीं होना चाहिए, उसको हटा दो, क्योंकि वो जानता है कि टीवी एक ऐसा उसके लिए जो ठोकर का कारण बनती है, इसलिए वो कहता है उसको हटा दो। No, there is something called as covenant eyes. You know, this is an app, okay, where it will go through whatever you are browsing, and if you are browsing anything wrong, then what will happen? It will send a message to your accountability partner saying that this person is watching something wrong, and so that then that person will keep you accountable. So keeping something that will control you from not watching things on your phone or your laptop. और आपको एक इस प्रकार से एक कवर्नेंट ऐप आता है जिसको आप जिसमें यदि आप कुछ भी यदि ब्राउजिंग कर रहे हैं अपने मोबाइल में, यदि उसमें कुछ भी गलत जाता है तो वो क्या करेगा, वो ऐप आपके जो उत्तरदायी व्यक्ति जो रखते हैं उनके पास एक संदेश भेज देगा कि यस ये व्यक्ति ऐसा ऐसा गलत काम कर रहा है। तो क्या होगा कि वो व्यक्ति उत्तरदायित्व रखने वाला व्यक्ति आपके पास आकर के आपको बोलेगा कि ऐसा क्यों है, इसलिए आप ऐसा करेंगे तो इसको आप दूर रख सकते हैं। You know, remove things that will cause you to fall. It can be Facebook, it can be Instagram, it can be YouTube, it can be different things. And if you have to remove something that will totally make you go away from it, then remove it. और यदि आप ऐसा सोचते हैं कि आपके मोबाइल में यदि ऐसा कोई ऐप है, चाहे वो सोशल मीडिया का, चाहे वो ट्विटर हो, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे व्हाट्सएप हो, चाहे यूट्यूब हो, या कुछ भी ऐसा वस्तु हो जो आपके लैपटॉप या मोबाइल में है जो आपको लगता है कि ये मेरे लिए ठोकर का कारण है, तो आपको उसको पूर्ण तरीके से उसको हटा देना आपके सामने से और आपको मदद मिलेगी, उससे राहत मिलेगी। आई नीड टू फिनिश 4 पॉइंट्स इन 5 मिनट्स, सो आई विल गो फास्ट। बी केयरफुल व्हाट यू लुक एट बिकॉज़ व्हाट यू लुक इज स्टोर्ड इन द ब्रेन। और जो मुझे बहुत ही 5 मिनट ही रह गए, मेरे 5 मिनट में 5 बातों को मुझे कंप्लीट करना है। लुकिंग, जो आपका जो नजरिया है उसको बहुत ही सावधानी पूर्वक हमको देखना है, हमारी नजर को बहुत सावधानी पूर्वक से रखना है, क्योंकि जो कुछ भी हम देखते हैं वो सीधा हमारे मस्तिष्क में प्रवेश करता है। The Bible says the eye is the lamp of the body, and if the eyes is good, the whole body is good. और बाइबल इस प्रकार से बताती है कि आंख जो है शरीर का दिया जो है वो आंख है, यदि आपका आंख सही है तो आपका शरीर पूरा उजाले में प्रकाशमान रहेगा। You know, sometimes even watching a movie will cause you trouble trigger you to do something, to watch something else to fall. और यदि इस प्रकार से भी हो सकता है कभी आप फिल्मों को देखते हैं या सिनेमा देखते हैं तो उस टाइम पर उसमें कुछ ऐसी बातें आएंगी जो आपको विवश करेंगी ऐसा करने के लिए। So be careful as to what you see. और इसलिए आपको बहुत ही सावधान रहता है अपने नजरिए में कि आप क्या देख रहे हैं। But instead of that, you can do these courses. If you go to on the right hand side, I've written setting captives free. It's a website, and there is 30 days course, there is 60 days course. You can do these courses, and it's very biblically based courses that every day you do, which will help you come out of these struggles. और इधर में सर ने एक वेबसाइट बताई है, उस वेबसाइट में आप जाकर के आप क्या कर सकते हैं कि उस वेबसाइट में जाकर के आप इस प्रकार का जो 30 दिन का कोर्स है, 60 दिन का कोर्स है और जो बाइबल के आधार पर है, यदि आप ऐसा करेंगे तो आपको बहुत ही मदद मिलेगी इससे राहत पाने में। So other courses are Fortify or Fight the New Drug. These are kind of secular kind of courses, but the other one is Christian. But what I'm trying to say is, instead of watching bad things or unnecessary things, start watching these kind of things that will help you get on track. और जो आप इस संसार में वहां पर कई प्रकार के और भी प्रकार के तरीके हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी बात है वो मसीही तरीके या बाइबल से संबंधित है उनको आप देखें। आपको जो अपना समय को जो बर्बाद करते हैं आप गलत वस्तुओं को, गलत चीजों को देखने में, उससे अच्छा है कि आप इस वेबसाइट पर जाकर के इनको देखिए, क्योंकि ये आपको मदद करेगा आपको इस समस्या से बाहर निकलने के लिए। You know, this one brother said it might take 21 days to change a habit, but I would say it takes 90 days to create a habit.
So try practicing something for 90 days to make it a habit for you. और इस प्रकार से अभी भाई ने जवाब दिया था कि 21 दिन लगेंगे हमको इस समस्या के से बाहर निकलने के लिए, अपनी आदत को बदलने के लिए, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि 90 दिन लगेंगे एक व्यक्ति के लिए इस प्रकार की अच्छी आदत को बनाने के लिए. So make sure be careful what you look at. इसीलिए आपको अपने नजरिए में बहुत सावधान रहता है कि आप क्या देख रहे हैं. Okay, the next one is interchange it with a new habit. और जो जो अगला है हमारे जो पुरानी आदतों को जो है नई आदतों में बदलना. You know, if you look at this Matthew chapter 12 verse 43 to 45, there is a spirit in a person and that spirit leaves the person and when the spirit comes back, the person was clean. So what the spirit does, the spirit goes back, calls many more spirits and takes over that person. और हम लोग ये मत्ती राज सुसमाचार में हम उस बात को पढ़ते हैं तो वहां पर एक एक व्यक्ति के अंदर एक आत्मा होती है. वो आत्मा क्या करती है कि कुछ समय के लिए उस व्यक्ति से बाहर चली जाती है और दोबारा आकर के उसमें प्रवेश करती है और उसको उठाकर के पटक देती है. उस आत्मा का कार्य क्या है, वो जागती है और अपने साथ में और भी आत्माओं को एक साथ लेकर के उस व्यक्ति के अंदर प्रवेश करती है और उसको ऊपर के गिरा देती है. यू नो व्हेन द स्पिरिट वेंट द हाउस द प्लेस वाज क्लीन, द हाउस वाज क्लीन. और जब वो आत्मा उससे वहां से जाती तो वो घर और वो जगह वो एकदम से साफ सुथरा रहता है. You know, it's many times we get over habits, we remove bad habits. और हम लोग कई बार इस प्रकार से भी करते हैं कि हमारे अंदर जो बुरी आदतें हैं उनको हम सफाई कर देते हैं, उसको हटा देते हैं. But we don't fill it with good things, good habits. लेकिन हम लोग गलती क्या करते हैं कि हम जो अच्छी आदतें हैं, अच्छी बातें, उनको उनसे अपने आप को नहीं भरते. You know, I like photography, I like doing aquariums, I like riding the bike. So I like reading books or I like preparing something or reading the Bible. So you get these new habits which will give you the same rush that it gave you before. और जो सर इस प्रकार से बोले कि मुझे मुझे पसंद है कुछ अपने आप को व्यस्त रखना, किताबों को पढ़ना या कुछ करना या कुछ खेलना इत्यादि कार्यों को सर बहुत पसंद करते हैं. इसी प्रकार से सर ऐसा क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि यदि जो बातें आपको पसंद करते हैं आप उनको ज्यादा करने पर अपना विचारों को लगाएं और जब आप यदि ऐसा करेंगे अच्छे कार्यों को करने में मदद करेंगे तो आपको मदद मिलेगी कि आपसे आपसे जो बुरी बातें उनसे बाहर होकर के अच्छी बातों से बढ़ जाए. A new habit. और जब आप जो बुरी आदतों को अपने आप से हटा देंगे तो अपने अंदर एक नई आदतों को आप भरिए अपने आप को. Ask for forgiveness, very very important. और जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात है अपने लिए क्षमा मांगना. Every time you fall, even if you fall 1000 times, come back to God. और जब जितनी बार भी यदि आप हजार बार भी गिरते हैं तो हजार बार प्रभु के पास वापस आइए और उससे पश्चाताप करके क्षमा मांगे. I know it's very difficult to go back to God and face God, but God wants us to come back. You know, like how the father and the prodigal son waited for that son, that's what God wants us to do. Go back to him every single time. और मैं इस बात को भी जानता हूं कि ये बहुत कठिन होगा कि हम गलती करने के बाद में प्रभु को सामना करें, लेकिन परमेश्वर चाहते हैं कि आप उसके पास आए उसी प्रकार से जिस प्रकार से उड़ाऊ पुत्र का जो पिता था वो अपने बेटे का इंतजार कर रहा था कि वो कब उसके पास वापस आएगा. इसी प्रकार से हम भी परमेश्वर हमारा इंतजार करते हैं कि कब हम उसके पास जाएं और पश्चाताप करें और क्षमा मांगे. लाइक 2 कुरिन्थियन सेज इट शुड बी अ गॉडली सोरो दैट विल चेंज यू टू हु दैट चेंज यू टू ट्रू रिपेंटेंस. और जो जिस प्रकार से दूसरे कुरिन्थियों में हम लोग पढ़ते हैं कि वो ईश्वरीय खेद होना चाहिए क्योंकि वो आपको पश्चाताप करने में सहायक होगा. I have no time to explain all this, but what I'm trying to say is we need to ask, confess to God, confess to our fellow believers, fellow people who we have affected, if we have affected someone, and try changing our ways so that we will not repeat the same mistake. और मैं ये इन सब बातों को और भी विस्तार से नहीं बताने के लिए जा रहा, लेकिन मैं क्या कहना चाहता हूँ वो ये है कि हमारे जीवन में जो जो बातें हमको गिराने का प्रयास करती हैं, हमको ठोकर का कारण बनती है, हम उनको हटा करके उनको एक नई आदत में बदलते हैं और परमेश्वर के सम्मुख आकर के उसकी क्षमा को मांगे और ऐसा छोड़ दें. But remember one thing, that God sometimes will give us consequences, like how David got consequences. And when we get consequences, accept it because we are getting a consequence like a father gives consequences to the son. और इसीलिए आप लोगों को याद रखना, कई बार परमेश्वर हमको इस प्रकार का उसका प्रतिफल भी देते, सजा भी देते, जिस प्रकार से दाऊद के जीवन में भी वो
प्रतिफल उसको मिला, उसी प्रकार से जैसे पिता अपने पुत्र को जब गलती करता है तो उसको उसका प्रतिफल अर्थात उसको सजा देता है, उसी प्रकार से परमेश्वर भी उसका सजा या उसका प्रतिफल हमको देते हैं। लास्ट पॉइंट इज एजुकेट, एजुकेट योरसेल्फ। और जो आखिरी पद है वो है अपने आप को शिक्षित बनाओ। You know, these are some of the books that I read to come out of this struggle. And if you have resources to read these books, or maybe go to websites like Bible.org or Desiring.org or the Gospel Coalition and type, you know, struggling with pornography and watch videos, that will help you to come out of this. You know, this education will continuously keep you changed in your brain so that you'll be able to come out of this. इसलिए मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ कि जो सर को जो कुछ किताबें हैं या कुछ वेबसाइट्स हैं जिन पर जाकर के आप अपने आप को शिक्षित कर सकते हैं, आप जैसे कि आप यदि कामोचित्र के देखने के लत में पड़े हुए हैं तो उससे लड़ने के लिए, उससे बाहर निकलने के लिए अपने आप को शिक्षित करें। और इस प्रकार की जो वेबसाइट्स हैं उन पर जाकर के आप अपने आप को शिक्षित करें, वहां पर जो वीडियो दिए जाते हैं वहां पर जो शिक्षा दी है उसको देख करके अपने आप को बदलें। You know, I talked about 10 different things that you can do to change. और आज हमने 10 अलग अलग बातों पर हमने विचार किया कि जो हमको एक नए आदत बदलने के लिए हमको सहायक होंगी। Start somewhere. और मैं ऐसा जानना चाहता हूँ कि आप शुरुआत करें, कहीं ना कहीं से शुरुआत करें। You know, if you want help from me, this is my contact details. Call me or text me or find me on Instagram or find me on Facebook, because I really want many, many people to be coming out of this issue, because there are so many of our believers who are struggling with this. और मैं आपको यदि आप चाहते हैं मेरी मदद तो आप लोग मेरा जो कॉन्टेक्ट नंबर है उससे संपर्क नंबर को आप लेकर के मुझसे बात कर सकते हैं, और इस प्रकार से आप मुझसे व्यक्तिगत तौर से भी बात कर सकते हैं, मैं आपको जरूर आपको मदद करूंगा। इस प्रकार से बहुत सारे लोग जो चाहते हैं इससे बाहर निकलना वो मुझे आप संपर्क कर सकते हैं। Remember, it is a battle of life. It's a battle for life. और आपको याद रखना है, स्मरण रखिए कि ये जो जो आप युद्ध लड़ रहे हैं वो जीवन का एक युद्ध है। You know, so make sure that we are able to fight this, because if we do not fight this today, one day when we get married, it's not a good place to be in, when you are still struggling with this and you are married and then you are not able to have a good fruitful marriage. और यदि आपको स्मरण याद रखना है कि यदि आप इस प्रकार की समस्याओं से जूझ रहे हैं और आप इसी समस्याओं में पड़े हुए आपका शादी हो जाता है या एक पारिवारिक जीवन में आप जाते हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ ये आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है कि जब आप एक शादी जीवन में जाएंगे तो उसका जो फल आपको मिलना चाहिए वो आपके एक शादी जो शादी का जीवन है वो एक फ्रूटफुल अर्थात वो फलों से भरा हुआ जीवन नहीं रहेगा। I'll just quickly answer the questions which are given. The first question is watching animated porn or hentai porn wrong? If yes, because it doesn't involve real people. Basically, watching cartoon porn, is that wrong? और मैं आप लोगों से एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ जो मैंने आपको अभी यहाँ पर दिए हैं, उनमें सबसे पहले जो कार्टून की जो कामोचित्र के जो वीडियो हैं उनको देखना गलत है या सही है, आप लोग आंसर दे सकते हैं। No, this is a question someone asked me. This is the question that someone asked. क्योंकि ये ऐसा प्रश्न है जिसको सर से किसी ने पूछा था। Okay, so the I would say that this is wrong. This watching animated porn also is wrong. और किसी व्यक्ति ने इसको जवाब दिया कि हाँ ये जो कार्टून के जो चित्र हैं, जो बनाए हुए चित्र कामो चित्र के जो वीडियो हैं उनको देखना गलत है। Why I'm telling it's wrong? It is because see, that is not the natural way of enjoying sexual pleasures. और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि ये ऐसा इसको देखना गलत है, वो ऐसा इसीलिए है क्योंकि ये एक सही तरीका नहीं है, जो आपको जो सहवास करने का जो आनंद उठाने का जो सही तरीका वो ये नहीं है, इसलिए गलत है। Now, maybe in the opposite side it's a cartoon, but for you it is reality. लेकिन जो हो सकता है आपके जो आपके विपक्ष में है वो रियलिटी नहीं है, वो सच्चाई नहीं है, लेकिन जो आपके तरफ है आप हैं वो आप एक सच्चाई हैं। So watching animated porn or hentai porn or you know is still wrong is what I'm saying.
और मैं यही बताना चाहता हूँ कि जो जो बनाए हुए जो चित्र कामो चित्र के जो वीडियोस हैं उनको देखना वो गलत है, यही तो मैं आपको बताने चाह रहा हूँ। If you have any questions, please put it there. We'll answer it quickly. Brother, can you read the second question? और जो दूसरा यदि आपके पास कोई प्रश्न है तो आप लोग जल्दी से बता सकते हैं। चाहता हूँ यदि किसी कुंवारी स्त्री पर कुदृष्टि डालना व्यभिचार है तो फिर इस कुदृष्टि के पाप से बचने के लिए हस्त मैथुन करना पाप है, पाप की श्रेणी में आएगा? यदि हाँ तो इस पाप पर विजय पा सकते हैं। Brother, can you translate, brother? और here it is written, if we look at a virgin girl with a lustful eyes, will it be counted as a sin? And in order to escape this, do we need to do the hast method? What I do, I should say, I need hast method. I don't know. Will it be counted? If it is true, can we get the victory over it? That's the question. Yeah. Lusting over a woman is it is wrong, because in Matthew chapter 5, I have read this verse before. I will just quickly I will stop sharing and I'll show you that.